बैक्टीरिया या फिर वायरस के इन्फेक्शन के चलते आपको खांसी हो सकता है। तो मैक्सिमम लोगों में ठंड लगने के वजह से या फिर मान के चलिए एलर्जी के चलते भी उन लोगों को खांसी हो सकता है। तो ये सब जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के चलते जो खांसी हो रहा है, उसमें हम लोग जो एंटीबायोटिक का यूज़ करेंगे उसका नाम है आपका टैबलेट एजी 500। इसमें है आपका एजिथ्रोमाइसिन 500 mg। ये टैबलेट आपको दिन में एक बार खाना खाने से पहले लेना है। ये इसका एडल्ट डोज है, आप चाहे तो इसको खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, लेकिन खाना खाने से पहले देखा गया है कि